सो हेलो गाइस, कैसे आप सब? आज वीडियो एकदम वापस आ गया और ब्रांड न्यू वीडियो के अंदर आज हम करने वाले हैं पीसी बिल्ड। तो फटाफट से वीडियो को जाकर लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो सबसे पहले हम करते हैं प्रोसेसर की बात। प्रोसेसर लेंगे हम i5 13400F। प्रोज करके वीडियो देख लेना, स्पेसिफिकेशन सारे हैं यहाँ। अब देखना आप, स्पेसिफिकेशन ये आ गए हैं, सारे स्पेक्स आ गए हैं। पोज करके ढंग से देखना। और ये अब करते हैं इसके मदरबोर्ड की बात। तो ये मदरबोर्ड है एजरॉक का मदरबोर्ड, जो काफ़ी अच्छा VRM सेक्शन के साथ आता है। और ये अब अगर हम इसके अल्टरनेट की बात करें तो वो AMD Ryzen 5 5600X है। अब इसके भी अगर हम स्पेक्स की बात करते हैं तो फोटो आ जाएगी। अब हम करते हैं इसके मदरबोर्ड की बात। तो हम यूज़ कर रहे हैं B550 मदरबोर्ड हम यूज़ कर रहे हैं गाइज। तो इसमें 4 रैम स्लॉट है, हर एक चीज़ है और परफेक्ट मदरबोर्ड है इसके लिए। और अब करते हैं हम अपनी SSD की बात। SSD हम यूज़ कर रहे हैं WD Blue SN570 NVMe 500 GB की है और जिसकी बहुत ज़्यादा अच्छी राइड एंड रीड स्पीड है। अब रैम है हमारी XPG D30, जो कि अल्ट्रा प्रोमैक्स ज़्यादा अच्छी रैम है। और अब हम कर लेते हैं PS की बात। एनटेक सेमी मॉड्यूलर पावर सप्लाई 550 वाट इज़ इनफ। और ये हमारे केस है जो कि 2990 का है, 4 फैन RGB के साथ। अब हम करते हैं अपने मेन चीज़ की बात, वो है हमारा GPU हम यूज़ करेंगे यूज्ड RTX 2060 सुपर, जो कि बेस्ट आउट ऑफ बेस्ट वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। सो गाइज, हमारा टोटल प्राइस बेटा है 53.5 के और हमारे ग्राफिक कार्ड का प्राइस है 15,000 ऑफलाइन यूज्ड मार्केट में। RTX 2060 सुपर बेस्ट आउट ऑफ बेस्ट कार्ड इज हेयर। और ना आराम से ग्राफिक कार्ड पे आपको 2 साल की वारंटी ईजिली मिल जाएगी। सो गाइज, इस वीडियो में इतना ही। मिलेंगे अगली वीडियो में वापस आएंगे एक और मस्त वीडियो के साथ। तो जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। और ये बेस्ट कंपोनेंट्स है अंडर 50 to 55 के। सो टाटा, मिलेंगे अगली वीडियो में।